अस्सलामुअलैकुम। चाय की पत्ती में पाउडर डालें और कमाल देखें, आप ख़ुद भी हैरान रह जाएंगे। आपको इस तरह का रिज़ल्ट मिलने वाला है। इसके अलावा बहुत ही काम के हैक्स हैं जो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। फॉइल पेपर का ये इस्तेमाल आपको यकीनन हैरान कर देने वाला है। इस तरह का इस्तेमाल आपने पहले कभी नहीं किया होगा और इसके लिए आपको वीडियो को मुकम्मल देखना पड़ेगा। इसके अलावा भी बहुत ही काम के हैक्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी, जो आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगे और बहुत काम के भी होंगे, वक्त भी बचाएंगे, पैसों की भी बचत करेंगे। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। और अगर कोई भी हैक आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुकम्मल वीडियो को देखा करें, क्योंकि कोई ना कोई ऐसी टिप ज़रूर होती है जो डेली रूटीन में हमारे लिए ज़रूर फ़ायदेमंद साबित होती है। तो सबसे पहली ट्रिक है हमारी कोकोनट ऑयल से मुतालिक। थोड़ा सा ही कोकोनट ऑयल, 1 से 2 ड्रॉप कोकोनट ऑयल जो है, कॉटन कोई सा भी आप कॉटन पैड ले सकते हैं या फिर ये जो कॉटन होती है वो ले सकते हैं, कोई सा कपड़ा ले सकते हैं कॉटन का, और उसके ऊपर डाल के आप देखेंगे कि इससे आप अपने जो स्विच बोर्ड्स वगैरह है ना उनको साफ़ करें। आप कमाल की क्लीनिंग देखेंगे, इतने अच्छे तरीके से स्विच बोर्ड्स साफ़ हो जाते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पास ऑयल पड़ा रह जाता है और हम इस्तेमाल नहीं करते, कभी एक्सपायर हो जाता है, तो आप एक्सपायर्ड जो ऑयल होता है उसको भी इस सेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने जो घर के स्विच बोर्ड्स वगैरह हैं और उनको बहुत अच्छे तरीके से साफ़ कर सकते हैं। ना सिर्फ ये कि स्विच बोर्ड्स वगैरह, आप अपने घर की जो अप्लाइंसेस वगैरह होती हैं ना, जो कि साफ़ करने की ज़रूरत पड़ती है, कोई मशीनरी वगैरह ऐसी है जैसे कि इस्त्री वगैरह, तो उनको भी बहुत अच्छे तरीके से इसे साफ़ कर सकते हैं। अब आप देखें कि कितना अच्छे तरीके से ये साफ़ हो रहा है और आपको भी इसकी सफाई देखकर यकीनन अच्छा लग रहा होगा। और अगर आपको ये हैक पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब ये देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे तरीके से साफ़ सुथरा हो गया है, इसके ऊपर कोई भी दाग वगैरह बाकी नहीं रहा। चलें जी, नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। यही छोटे छोटे हैक्स होते हैं जो हम ट्राई करते रहें तो हमारे काम बहुत आसान हो जाते हैं। तो जब काम आसान होते हैं तो हमारा वक्त बच जाता है। तो यहाँ पर है जी कंघी को साफ़ रखने से मुतालिक कि कंघी हमारी रोज़ाना की ज़रूरत है, रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं। हर फैमिली मेम्बर की अलग अलग कंघी होती है। तो ये जो कंघी होती है जब ज़्यादा इस्तेमाल होती है तो उसके बाद गंदी भी बहुत जल्दी हो जाती है। तो इसको साफ़ करने के हवाले से कि अगर आप इसे वॉश नहीं करना चाह रहे या फिर ये कि मतलब आसानी से इसे साफ़ करने के हवाले से आपके साथ ये हैक शेयर कर रही हूँ कि आप जो पाउडर होता है ना, टैल्कम पाउडर, कोई भी एक्सपायर पाउडर ले सकते हैं जो कि यूज़ में ना आ रहा हो, वो पाउडर ले सकते हैं। तो आप उसको इसके ऊपर छिड़कें तो फिर उसके बाद आप इसको साफ़ करें। आप देखेंगे कि कितनी मैल कुचैल इस कंघी के अंदर से निकलेगी और ये जो आपका पाउडर है ना ये भी मैला हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको आसानी से साफ़ कर सकते हैं और उसके बाद आप अपनी कंघी को वॉश कर लें। आपकी कंघी बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगी और यहाँ पर देख सकते हैं पाउडर भी मैला हो चुका है। चलें जी, नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है हमारे इस तरह की जो पोनीज़ होती हैं इनसे मुतालिक कि जब इस्तेमाल करने के बाद इनकी लचक जो है ना वो ख़त्म हो जाती है। इनकी लचक ख़त्म हो जाने के बाद हम इनको वेस्ट कर देते हैं क्योंकि हमारी नज़र में तो ये बेकार होती है। लेकिन आज मैं आपको ये हैक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि इसको आप गर्म पानी के अंदर अपनी पोनी को डालें तो आप देखेंगे कि इसकी जो लास्टिक है ना वो पहले से काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगी। ये देख सकते हैं, आपके तेज़ गर्म पानी आपने ले लेना है और उसके अंदर आपने इसे थोड़ी देर के लिए डिप रहने देना है। एक तो ये बात, और दूसरी बात ये कि इसमें आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा वगैरह भी ऐड कर लें ताकि ये अच्छे तरीके से साफ़ भी हो जाए, इसकी सफाई का काम हो जाए और इसकी जो लास्टिक है ना ये भी सेट हो जाएगी, अपनी जगह पर आ जाएगी। आप इस तरह से ज़रूर इसे ट्राई आउट कीजिएगा। बेकिंग सोडा डाला है और ये पानी चूँकि तेज़ गर्म था इसलिए मैं इसे हाथ नहीं लगा रही। और अब इसको थोड़ी देर रेस्ट दे लें। थोड़ी देर के बाद आप इसे देखेंगे कि पानी का कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो चुका होगा, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पोनी थी वो गंदी थी और उसने अपनी गंदगी भी काफ़ी निकाली होगी और उसके बाद जो इसकी लास्टिक है ना वो भी काफ़ी हद तक बेहतर हालत में आ जाएगी। ज़रूर ट्राई आउट कीजिएगा, मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा मिला। अब जी फॉइल पेपर का एक ऐसा यूज़ जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो आपको बहुत ही कमाल का लगेगा कि फॉइल पेपर को हम किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। कोई यूज्ड फॉइल पेपर का पीस भी
भी आप ले सकते हैं। अच्छा, जो फॉइल पेपर्स होते हैं ना, जब यूज़ कर लें तो तब भी अगर ये साफ़ हों तो इनको कभी भी डिस्कार्ड ना किया करें। इनको कभी ना कभी किसी ना किसी तरीके से हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल कर ही सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने 2 पीसेस इस तरह से कट कर लिए और अब इसमें थोड़ी सी मैं पत्ती शामिल करूँगी। पत्ती शामिल करने की भी वजह है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। दोनों जो पीसेस हैं उनमें हमने जो चाय वाली पत्ती होती है, जो भी आप ब्रांड जो इस्तेमाल करते हैं वो इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें टलकम पाउडर डालेंगे। चाय की पत्ती में टलकम पाउडर शामिल करने से क्या होगा, आपको बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट मिलने वाला है। बहुत ही काम की ये टिप्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और अगर अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी हौसला अफजाई के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें और मेरी मोटिवेशन के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। अच्छा, अब इस तरह से हमने इसको रोल कर लिया और छोटी सी एक पुड़िया की फॉर्म में ये जो फॉइल पेपर है ना ये आ जाएगा। और अब इसमें छोटे छोटे से हम होल्स करेंगे। किसी भी आप पेन की हेल्प से इसमें छोटे छोटे से होल्स क्रिएट कर सकते हैं। और चाय की पत्ती में टलकम पाउडर डालने का क्या राज है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इसमें अच्छी तरह से इस तरह से होल्स क्रिएट कर लें ताकि ये जो भी हमने इसमें मटेरियल डाला है ना, चाय की पत्ती और टलकम पाउडर वाला, ये अपना असर दिखाए। मतलब ये कि इसकी खुशबू जो है वो बाहर तक आए। और इसे हम रखेंगे अपने फ्रिज में जिस भी किस्म की स्मेल हो वो ख़त्म हो जाएगी। आप फ्रीज़र में भी रखें, गोश्त वगैरह की स्मेल आ जाती है, मुख्तलिफ़ सब्ज़ियाँ वगैरह हम रखते हैं, तो ये ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपकी फ्रिज स्मेल फ्री हो जाएगी। मुकम्मल वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।